ਸਭ ਕੁਝ ਦੱਸੀ ਐ ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਮਰੇ ਆਪ ਦੀ ਕਿਲਵਾਨ ਐ ਓਏ ਜੋ ਨਾ ਕਰ ਮੂੰਹ ਖਿਲਰ ਜਾਏਗਾ ਤੇਰਾ ਬੜੇ ਮੂੰਹ ਤੇਰਾ ਕਰਦਾ ਕੀ ਫਿਨਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਅਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਘਰਾਂ ਚ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਪੇਂਡੂ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਆਇਓ ਮੈਂ ਸੈਕਟਰੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਸੱਦ ਲੈ ਤੇ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਹਾਈਮਾ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਓ ਏਡਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਦੋ ਦਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਹਮੀਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾਨਾ ਸ਼ੀਤੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਾਨਾ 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 ਨਾ ਰੇ 50-50 ਯੈਸ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੀ ਵੇਖਿਆ ਟੀਵੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਅਦ ਚੁੱਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਕੁੜਤਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਮੁੰਨੇ ਕੀ ਸਿਹਤ ਤੋਂ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਬੀਬ ਕਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਨਾਂ ਤਾਰਕ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਖੁੱਲਦੀ ਹਬੀਬ ਕੁਕਿੰਗ ਆਇਲ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਹੀ ਬੜਾ ਕਾਹਦਾ ਗੁੱਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕਾਹਦੇ ਗੁੱਸੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਆਉਂਦਾ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਤੂੰ ਹੋਇਆ ਕੱਲ ਮੈਂ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਇਹ ਕੱਲ ਨੱਸਦਾ ਨੱਸਦਾ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਕੋਲ ਆਇਆ ਅੰਮੀ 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 ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਬਗਾਰਤ ਹੈ ਇਹਦੀ ਅੰਮੀ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਚਲੋ ਬੇਟਾ ਕੱਲ ਸੇ ਹਮ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਅੰਮੀ ਆਜ ਸੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਏ ਕੌਣ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਟੈਕਨੀਕਲ ਫਾਲਟ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਫਨੀ ਖਰਾਬੀ ਆਪਣੀ ਵੀ ਕਰ ਮਾਰ ਓਏ ਸੀ ਜਦੋਂ ਚੰਗੇ ਸਨ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਪਰਚੀਆਂ ਆਈਆਂ ਸਨ ਓਏ ਪਰਚੀਆਂ ਆਈਆਂ ਸਨ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਮੇਟੀ ਪਾਈ ਸੀ ਮੱਲੇਦਾਰੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚੀਆਂ ਆਈਆਂ ਸਨ ਪਰਚੀਆਂ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਜੰਮੀ ਜਾਓ ਖਤਰਾ ਟਲ ਗਿਆ ਅਸਲੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਨਾ ਜੰਮਣਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਆਜ਼ਮ ਜਸੂਸ ਨਾਲ ਤਮੀਜ਼ ਨਾ ਗੱਲ ਕਰੋ ਹੁਣ ਤੂੰ ਆਜ਼ਮ ਜਸੂਸ ਜਸੂਸ ਤੂੰ ਦਾਈ ਤੋਂ ਚੋਰੀ ਜੰਮਿਆ ਸੀ ਵੱਧ ਵੱਧ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਰਾਂ ਨਾ ਵੱਧ ਵੱਧ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਸਟੂਪਿਡ ਆਦਮੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਦਰਸਾਂ ਓਏ ਤਾਂ ਆਦਮੀ ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਬਾਂਦਰ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਕੀ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਵੈਰਾਈਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੈਰਾਈਟੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਆਇਓ ਤਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਆਏ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਰੰਗੀਲੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮਦਰ ਸ਼ਾਹ ਜੋ ਖਾਂਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਲੇ ਨਾਲ ਕੀ ਵਾਸਤਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਲਾਸਟਿਕ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ
ਪਲਾਸਟਿਕ ਪੈਨ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਧੋਤੀ ਧੋਤੀ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਬੜੇ ਨੇ ਧੋਤੀ ਧੋਤੀ ਨਾ ਧੋਤੀ ਨਾ ਧੋਤੀ ਨਾ ਧੋਤੀ ਇੰਨੀ ਮਸਰੂਫੀਅਤ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹੇ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸਾਰਾ ਗਾਰਾ ਡੋਲ ਦੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਠੰਡਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂ ਤੁਮਨੇ ਵੋ
डॉक्टर का बताया हुआ नफ्सियाती तरीका इस्तेमाल किया होता। मैं तो पल्लियों के नुस्खे इस्तेमाल किए, एक भी असर नहीं कर रहे। मसलन मैं सलमान खान या फिल्म लाइया वीसीआर के उत्ते जी शर्ट ला के नहीं नचता। मैंने भी मामा भैन के खाने पीया भी पी। डॉक्टर का तरीका क्यों नहीं इस्तेमाल किया? वो भी किया, एक जवान जे मुंडे की मैं फोटो लाई उन्होंने कमरे के। फिर क्या रिएक्ट किया? मार्कर लाकर दो बैसाखियों बगलों में बना दी। इसका मतलब है वो मर्द को अपाहिज देखना चाहती? एक नहीं, पूरी दुनिया के मर्दों को अपाहिज देखना चाहती है। कहती सारे तो एंजॉय करते फिर। तुमने उसकी सहेली शहला से कुछ कहा होता? उन्होंने क्या? मैं तू जरा नफसियाती तरीके कूल डाउन कर, उन्हें हम ही तो पाले हूँ देखो। हाँ ये ठीक है, पर हमारे लिए बहुत बड़ा मसला था। कहाँ इस वक्त शिवाना बेटी? थोड़ी देर पहले चक्कर आया सर, अंदर लॉन्च जाकर टैलेंट आ रुपए। ठीक है, मैं उन्हें वहीं मिल लेता हूँ। मिल लेता हूँ वो कह दिल इतने बैठो आराम। क्यों तुम चंगा भला बता मरता दाखला मैंने मैं उसके मिल लेना इतने बैठो मैं बुला के ले आना। चलो ठीक है मैं यहीं बैठो। शाबाश आराम नाल आराम नाल। ए आहा अंकल लैंड कर गए। अंकल वैसे बैसाखिया के झूठे तो आते होंगे। बस नहीं करो ना रक्षा का किराया ना वैगन का किराया, अपनिया बैसाखियां कटिया किधर मर्जी निकल गए। ना पैसे दे ना बैसाखियां डीजल करा दो। बहुत बदतमीज आदमी हो गई। अरे शिवाना बेटी आई हो, कैसे तो कितना लाचार है मर्द। आप ही ठुडा मार के कीता तुसी। इनकी मदद करो। पहले सुटे है क्यों उसकी मदद करानी है? आराम ना उठो। थैंक यू बेटा थैंक यू। ओए हो वीडियो गेम है। काश सारे मर्द ऐसे ही हो जाए। शाबाश तुसी मर्दों को कुवार बनाओगे। फिर से इनकी मदद करो। लो जी मेरा ख्याल है सेक्रेटरी बिटिया की तबीयत ठीक नहीं, मैं फिर आ जाऊंगा। खुदा सेक्रेटरी ना मारो जी, अगे लता काम नहीं कर रही। अरे भाई शिवाना इस तरह इस्तेमाल किया जाता है अपने मेहमानों का? काश तुम मेरी सहेली ना होती। मेरी होती तेन लग पता जाता सेल पुना होंदा की। बकवास बंद करो। मैं कहना दरवाजा बंद करो। सिर्फ एक मेहमान होती भाई, आपको तो हमसे हमेशा गिला ही रहेगा। क्यों ना रहे, जब तुम मेरी एक ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सकती तो और क्या सोचूं मैं तुम्हारे बारे में। मेरी ख्वाहिश पूरी कर रही हो तुसी, शादी करो सारियां पूरियां होंगी। फिर एक ताड़ी ख्वाहिश एक मेरी ख्वाहिश, तो साड़ी ख्वाहिश मल्ले च जाएंगे लोग ही जाएंगे कि चंगे ने बई ख्वाहिश ही कटी जा रही। सेक्रेटरी अपनी औकात में रहो। मेरी औकात सुबह 9 से शाम 5 बजे तक। हद से बढ़ने की कोशिश मत करो। आप हद पे खड़ी हो जाए मैं आगे नहीं आऊंगी। जनाब हमने आपकी वो ख्वाहिश पूरी कर दी है। अच्छा हाँ, मैंने चीमे को साफ साफ मना कर दिया कि वो मेरे घर ना आया करे। चीमा कौन है? चीमा मेरा बॉयफ्रेंड। मैं तेरी माता तेरी बाजू की खाना खराब दी पुत्र ना होवे। चंगी भली पढ़ी लिखी सोहनी बड़ी फसी चीमे ना होई। ये की नाम दसया तू कौन है? चीमा कुटाड़ा लग रही। चीमा बंदा किसी सोहने ना ना फस पूछी मैंने फस गई। तेरी मत तेरी बच गई। बंदा चार से लिंक लोग तो मां ही नहीं दस सकता। बंदा पूछे तेरा बॉयफ्रेंड कौन है जी? मेरा बॉयफ्रेंड शाहजेब है जी, गुलरेज है जी, कामरान है जी। तेरा छी माफड़े क्या सब भर के मुंह निकल लड़ाइया लैन वाला ना ही आंकड़िया मैं छी मां जी। कामरान साहब मीटिंग च बैठे ने। अच्छा मीटिंग च बैठे ने कामी, इहदा मतलब है तो शादी अटेंड नहीं करेंगे, सारी पार्टी का मजा करकरा हो जाएगा। छीमा कितने कल का अंदर होया? इमरान कल तुम ऐसा करना गाड़ी लेके आ जाना, लॉन्ग ड्राइव पे निकलेंगे। छीमा रेड़े दे आउंदे जी, मैं 5 बजे रेड़ा वापस करना फेंक देना। फिर छीमे ने क्या कहा? कुत्ती भी सोहनी पाई मैचिंग भी तेरी ठीक है, बस छीमे ने गई तू। छीमे ने क्या कहा? उसने क्या कहना था? कहने लगा कि तुमने मेरी बेइज्जती की है, अब मैं तुमसे कभी नहीं मिलूंगा। छीमा उर्दू बोल दे।
कुछ भी हो जाए हमें मर्दों से नफरत है। तुम मुछा रख के बैग में चलाओ। आप तेती नंबर ले ला उन्हें नौ नंबर ला दे। सारी तेरी पूरा लाहौर फिर गया मुड़ के जाकर को आके 12 बजे आके पूछिया मर्द मिलिया नहीं चलो फिर निकलो। मर्द को नफरत करनी मर्द को नफरत करनी। बहुत बकवास करने लगे हो तुम। भी बकवास नहीं हकीकत है। तुम आज मर्दों की तारीफ किस चक्कर में कर रहे हो? केड़े चक्कर च करा मैं जेड़े चक्कर च मर्दों की वजह से चक्कर आ देना। तुम्हें वो समझ के रखा है ये बनने की कोशिश मत करना। इतके मैंने ये वो ने भिजवा देता खाना खराब। शादी नहीं करनी शादी नहीं करनी। भी क्यों नहीं करनी शादी? बंदा दुनिया की जिस काम आया करे तो जाए। ये तो बोलता रहेगा शैला तुम हमारे पास आ जाओ। आ तो जाऊं मगर मेरी सर्विस। सर्विस का क्या? तुम छुट्टी ले लो। छुट्टी की दरखास्त तो मैंने दे रखी है। हल वो तो पहले बेड़ा कर कोई। बंदा कहना ना भाई मेरे अपना लाइफ स्टाइल है मैं किस तरह आ जाऊं इतने। वो दरखास्त भी दे आई है। नहीं नहीं सुनिए खाना खराब है एक दरखास्त नहीं हो तो फंसी छह महीने आई तू। तेरी तो दोहरी मत बची ना के हजा छीमा जुए जना ना ना खाना खराब छीमा काम ही कितना सुना लगता मुझे काम ही ते लगा निकल जाऊंगा छीमा मुंह ही पार जाना खाना खराब छीमा। बकवास बंद कर लो। यहाँ मेरे साथ रहो खूब गुजरेगी तो मिल बैठेगी। सहेलियां दो। सहेलियां नहीं वेलियां दो। सेक्रेटरी चलो कपड़े प्रेस करो मेरे जल्दी से। पता नहीं घंटे घंटे बाद क्यों बदली जान दे। नहीं तो क्यों शादी कर दी? नहीं क्या हुआ भाई तोते दे नाक काट के शादी करने जाने कर लूंगी। पढ़े लिखे लोग चोरी करो तो नाम मिशन असी अनपढ़ जेब कट लिए जेब तराश। बात अच्छे भाई मेरी दोस्त है ना शबाना उसके वालिद साहब को दुनिया के नवादरात इकट्ठे करने का बहुत शौक था। ये की हुंदे ने नवादरात? नवादरात नहीं नवादरात पुरानी चीजें एंटीक चीजें। अच्छा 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 ता ही तू मेरे ना फसी मैं भी तो बड़ा पुराना है ना। कितने पुराने हो तुम? मैं तो एडा पुराना हूं मेरी बगलों से जाला लगन लग गया। मजे की बात पता क्या है? जितना उन्हें इन चीजों से मोहब्बत थी ना शबाना को इन चीजों से उतनी ही नफरत है। और क्योंकि मैं शबाना की बेस्ट फ्रेंड हूँ वो ये सारी चीजें ना मुझे तोहफे में देने वाली है। ये 5-7 हजार की चीजें नहीं मगर लगी है अपने फराक इकट्ठे करके निकली है इत्थों। 5-7 हजार लाखों करोड़ों की चीजें हैं ये। हां लाखों करोड़ों की? मैं तो भूल ही रही हूं पहले दस दी असि भी तेरा रल के साथ देंदे। अब यहां से चले जाओ शबाना को फैसलाबाद के चक्कर चढ़े ने मैं लारियां चांडे वेचना ठंडा पतीसा इत्थे की करना है मर जाना शर्म कर साडी मलूक जी कुड़ी तेरा खोते वाला पिंडा। ਵਜਾ
ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੋਬਾ ਵੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਗੱਗੜੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀਆਂ। ਕਿੱਥੇ ਛੱਡੀਆਂ, ਕਿੱਥੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਏ ਆ? ਬਹਿ ਜਾ ਭੈਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਲਾ ਦਿੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਗੱਗੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਭੈਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ। ਇਨਸਾਨ ਕੀ ਮਰ ਜਾਣਾ ਦੋਗਲਾ, ਤੇਰਾ ਤੇ ਮੂੰਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਸ ਚ ਮੈਚ ਕਰਨ ਡਿਆ। ਮਸਲਣ ਕੀ ਰੰਗ ਤੇਰਾ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਵਾਲਾ, ਵਾਹ ਤੇਰੇ ਮਕਰਾਨੀ, ਇਹ ਚੱਕਰ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਕੋ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨ ਆਇਆ? ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਇਆ, ਹੋਰ ਕੀ ਕਰਨ ਆਇਆ? ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਮਿਲਣ ਆਇਆ? ਮੈਂ ਰਹਿਟਾ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਖਿਲਾਰ ਦੇਣਾ। ਇੱਥੇ ਮੂੰਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਾਣਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਹੀ। ਹੈਲੋ ਨਹੀਂ ਪਈਏ, ਚੱਲੋ ਮਾਰਨਾ ਹੀ ਤੇ ਖੁੱਲ ਕੇ ਮਾਰ, ਤਰਸਾਨੀ ਕਿਉਂ ਪਈ ਹੈ? ਮਾਰਨਾ ਹੀ ਨਾ ਤੇ ਢਾ ਕੇ ਲੰਮਿਆਂ ਪਾ ਕੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮਾਰ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸਵਾਦ ਆਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾਰ ਖਾਧੀ। ਮੈਂ ਬੜਾ ਤਰਸਿਆ, ਤੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕਮੀਜ਼ ਕੋਈ ਨਾ।
चल खुसरिया की है नतीजा। नाचना तू बहुत आ रहा तेरी इजाजत की हुक्म कर दी इजाजत का दी हुक्म कर तेरे लिए कुहार के पांच सात फंक्शन ना भाड़ लिए तेरा जेर ही कारोबारी में की करूं अपना फैला सोच तू है कौन अपना तारफ कितरा सीमा करण सीमा तू यकीन कर अभी मिनट पहले किसी ने तेरा नाम लिया ना कि छीमा शक्ल तेरी जेन चाहिए सी लाहर की छीमा ही कोई लातो लातो ला इंज वकील जज बंदे ने तू छीमा पुंजे बैठ बादशाह अपनी चल अपना झूठियां गवाहियां देने वाले उधर मार हिंदुस्तान को बजरंग बली अच्छा साढ़े को खुसरंग बली एक होर भी है गंद रंग बली और मुहूर्त ला दे तेरी मां भी है चंगी भली नाचिया तू तो माहौल च पै होर मैं चुल्हे च पै मैं तेरी खतरा दवा दू किसी दिन ग्वाल मंडी आ बस कहना की तू तेन छत ते ले जा के दो कबूतर देने ने मैं तू के कबूतर देने तू ते आप बटेरे लेना तेरा काबू कर लिया मैं ओए जा पुड़िया लै के ਕਿਹੜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਦੋ ਦਫਾ ਬਾਹਰ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਖਲੋਤੀਆਂ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਕਿਉਂ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਭੈਣਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਚੱਲ ਕੰਮ ਕਰ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਤੂੰ ਤੇ ਆਪ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਤੇ ਉਤਰੇ ਅਸੀਂ ਮਸ਼ਹੂਰੋਂ ਮਰੂਪ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਬੇਟੇ ਸਾਡਾ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਤਾਂ ਦੁਬਈ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਦੁਬਈ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਤਾਹਰ ਪੈਂਟਰ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਕਿਆ ਬਸ ਸੀਮਾ ਨਾ ਨਾ ਤਾਂ ਪੈਂਟਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਤੇਰਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਨਚੜਾ ਲੈ ਗਿਆ ਏਡੀ ਕਾਲੀ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਲੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਤਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਬੰਦਾ ਉਰਦੂ 'ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਚਾਹੀਏ ਲੜਕੀਆਂ ਲੈ ਆਈਏ ਬੁਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਬੰਦਾ ਚਲੋ ਉਰਦੂ 'ਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਐ ਖੁਸਰੇ ਲੜਕੀਆਂ ਲੈ ਕਰਾਓ ਓਪਰ ਹੀ ਲੱਗਣੀ ਕਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਉਰਦੂ ਲੜਕੀਆਂ ਲੈ ਕਰਾਓ ਹੋਰ ਉਰਦੂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੇ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਲਾਏ ਹੁੰਦੇ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਵੀ ਵਸੀਮ ਹੁੰਦਾ ਬੜੀ ਅੱਕੀ ਸਤੀ ਆਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਤੈਨੂੰ ਚਾਰ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਪੈਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੇਗੀ ਓਕੇ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾ ਲੈਣੀ ਨਹੀਂ ਆਟਾ ਖੁੱਲ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਝਾੜੂ ਦੇ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਿਸਤਰੇ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਖੱਪ ਪਾ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੋਠੇ ਲਿਖ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਖੁਰਕ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬਕਵਾਸ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੁਤੀ ਪਾ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੈਰਤ ਮੰਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇਰਾ ਖਾਮਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੀ
नहीं सकता क्योंकि ये अपने सामने होते हैं। तैनू बड़ा पता है बिचौलिया। हाँ भाई भांडे धो लैने हैं? नहीं। लोटा मांज लैने हैं? नहीं। इनकार कर लैनी है? नहीं। शादी कर लेनी है? नहीं। नौकरी करनी है? नहीं। इतने प्यो की दवाई लेनी है? नहीं। हर गल च नहीं भाई तुझी बलूस कुड़ी है तू तेरे मुझे हाँ कोई नहीं? नहीं। तेरा प्यो कोई नहीं? नहीं। तेरी मेहरबानी हो क्या दे तेरा प्यो बच गया जी मियां बच गया होता ही बचना नहीं है कर दा इतने की लिया अगली लिया पहले पिछली का साथ पिछली केड़ा मेरे को चूरन वेच गई केड़ा तू चीन नजर अल्लाह माफी दवे एक कौन है स्कूल च पेंसिलां वेचण वाली बच्चों की काजल इनू तू नहीं जानता नहीं ये हस्पतालां दी मशहूरी का कैलेंडर है हाँ जी ਜਾਨੂ ਕਪੱਤੀ नाने का नाम पूछ की नाने का नाम भैन खां रहनी कितने में न्यू खां तेरे
ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਔਕਾਤ ਚ ਆ ਰਿਹਾ ਗੱਲ ਕਰ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਸੇਮ ਆ ਰਿਹਾ ਗੱਲ ਹਾਂ ਬਈ ਹਾਂ ਬਈ ਕੁਝ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਤੈਨੂੰ ਦੇਣੇ ਪੈਣਗੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪੁੱਛੋ ਹਾਂ ਜੀ ਪੁੱਛੋ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹਾਂ ਤੂੰ ਨਾਲ ਟਾਂਗਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੰਨ੍ਹੀ ਕਿਤੇ
ਕਰਮੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਮਰਨ ਲੱਗਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਹੱਥ ਧੋਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤੂੰ ਤੇ ਛੀਮਾ क्या मतलब मतलब ये कि मैं इस खंडर को छोड़कर जा रही हूँ
मगर तुमने तो 6 हफ्तों की छुट्टी ली थी। छुट्टी तो मेरी 6 हफ्तों की है, मगर मैंने सोचा परसों भी तो इस महल को खाली करना है, तो क्यों ना आज ही चली जाऊं। हमारे जाने तक तो रुक सकती हो तुम। मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी बेबसी का तमाशा देखूं, इसलिए आज ही जाने का सोचा है। तुम यहाँ से नहीं जा सकती, ये हमारा हुक्म है। अदालत के कागजात की रूह से तुम्हारा ये हुक्म सिर्फ 2 दिन और चल सकता है, क्योंकि 2 दिन बाद ये महल ही नहीं रहेगा, तो तुम हुक्म किस पर चलाओ। ये हमारा घर है, हमें यहाँ से कोई नहीं निकाल सकता। हालात से आंखें बंद कर लेने से हालात बदल नहीं जाया करते बेटी। कानून कानून है, इसको तुम्हारी आंखों का पानी तब्दील नहीं कर सकता। हम किसी कानून को नहीं मानते। नहीं तो प्रॉब्लम है, तुम बात हमेशा मजाक में डाल देती हो, लेकिन कल जब हकीकत सामने आएगी तो हालात इस कदर तेजी से बदलेंगे कि तुम्हारा अपना जहन भी तुम्हारा साथ नहीं देगा। चलो बेटी तुम्हें इसे समझाओ, ये फाइल पकड़ो, इसे पढ़ के सुनाओ। वसीयतनामे की रूह से वकील साहब बिल्कुल ठीक कहते हैं शबाना। 25 साल की उम्र गुजरने से पहले पहले अगर तुमने शादी ना की तो तुम्हें एक एक चीज से आग कर दिया जाएगा। शबाना बेटी, अगर सब कुछ खोकर ही मर्द का सहारा लेना है तो बेहतर है तुम शादी कर लो। कुछ भी हो जाए हम शादी नहीं करेंगे। सोचो शबाना सोचो, अभी शतरंज की चाल तुम्हारे हाथ में है, सोच समझ कर चलोगी तो बाजी जीत जाओगी, वरना ऐसी मात खाओगी कि सारी जिंदगी संभल नहीं सकोगी। हाँ बेटिया, अगर तुम मेरे मशवरे पर अमल करो तो हशमत महल की आबरू बच सकती है। मैं तुम्हारी शादी किसी ऐसे शख्स से करवा दूंगा जो मौत की दहलीज पर खड़ा हो। शबाना बेटी, मैं कैंसर के एक ऐसे मरीज को जानता हूँ जो जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला है। अस्पताल के वार्ड नंबर 12 और बेड नंबर 7 पर वो जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहा है। तुम अगर उससे शादी कर लो तो इस ड्राइंग रूम में सिर्फ एक स्ट्रेचर आएगा, और वो भी सिर्फ 1 हफ्ते के लिए। 1 हफ्ते के बाद जब उसकी आंखें हमेशा के लिए सो जाएंगी तो तुम इस वसीयत नामे की कैद से हमेशा हमेशा के लिए आजाद हो जाओगे। शबाना बेटी, क्या तुम ये आखिरी मौका भी खो दो? यूं समझो शबाना कि स्ट्रेचर पर पड़ी हुई एक लाश के साथ तुम्हारी शादी होगी, वो भी सिर्फ 1 हफ्ते के लिए। सोचो शबाना, खुदा हाफिज़ शबाना, हमेशा हमेशा के लिए खुदा हाफिज़। रुक जाओ, मैं शादी करने के लिए तैयार हूं। शाबाश बेटी, शाबाश, मगर मुझे कुछ सोचने का मौका दो। हाँ ठीक है, अच्छी तरह सोच समझ ले, ऐसे काले मौके में लंदन। भाई सेक्रेटरी, शबाना शादी के लिए मान ले। ना। क्या हुआ? शादी ऐसे मान ली? हाँ। आखिर ऐसी केड़ी फिल्म देख बैठे हो? वही फिल्म नहीं देखी, मैंने समझाया। अच्छा तुसी समझाया? बाबा तजर्बा का जवानी ते बड़िया कुड़िया फसदी होनी तेरे। मेरे अल्लाह, पखियां पुलियां साफ दस दें, तू करप्ट बाबा है। सेक्रेटरी, हाउ मेनी टू आर? 8-9 कुड़ियां ते तेना फसियां होनी। I said try to learn some education, man. Try to learn how to talk to gentlemen. लता है मैंने टूटियाँ। No doubt, no doubt. You are my first fool. अंदर तो चाह चढ़े पे हैं ना, जो आने याद आ गई ना। बस नहीं करो। अरे मेरे लगभग बात नहीं करो। होए होए। एक दो का नाम दास दे। नहीं चला जाओगे क्या यार? I said, leave this bloody chapter. Oh, मेरे लाओ, मेरा पकिया पकिया। किस किस्म के बेहुदा आदमी जो तुमने घर में रखा हुआ है? पीछे तो उड़ के मार भी नहीं सकते। तेरे बाला की ग्रेस और कस दसवीं पई है बाबा, तू कोई आम बाबा नहीं। बहुत ही अहमक आदमी है। देखनी आ रहे तू? नहीं तू भी शादी कर लो। कर लूंगी। 6 महीना ना करे तो बंदा लभी चज का, वो तो जेड़े कान ने खाना खराब है ढेडू मुनू ना। 6 महीना ना करी। ये क्या इशारे कर रहे हो तुम? तुम पागल तो नहीं हो गए? वो मेरे बाप की जगह जगह है ना, प्यो तो नहीं ने जी। मैं समझिया ही नहीं।
क्या बेहुदगी है भाई। लाइट जी मुस्कुराहट और दिल तेरे दुआवा या लै की गल मान लै या लै की गल मान लै। तेरा क्या काम करता है? सेक्रेटरी है हमारा। इस किस्म के बदतमीज आदमी को सेक्रेटरी रखा हुआ तुमने? हंस हंस के कहने लगे बोलो बुलियां लाल ने पहिया ने इस किस्म की बोलो। दिल तो तेरा कर रहा है कि एक मिनट च ब्याह हो गया बसाखियां सुट के दौड़ जाओ। तेरे अंगे बाबे का दाई लगता होंगे। शादी कर ले ठीक है कहीं बेवकूफे चंगी रह जाएगी। बंद करो ये बकवास अपनी। कर ले खामद का खामद प्यो का प्यो पे कर दो। वैसे मेरा इधर ही जाना बनता जी। फिर कहेगा मेरा 250-300 भी बनता जी। अदालत ने हशमत महल की फाइल हमेशा के लिए बंद कर दी है। आज से हशमत महल और उसकी तमाम चीजों की तुम मालिक। बैंक ने मुंजमद अकाउंट भी खोल दिया बेटी। मैं जानता हूं बैल दिए बगैर मेरा अंदर आना तुम्हें अच्छा नहीं लगा। हमें क्या अच्छा लगता है क्या बुरा लगता है? काश आपको इसका एहसास पहले हो जाता। बेटी मैंने जो कुछ किया है बहुत सोच समझ कर किया है। तुम्हारी बेहतरी के लिए किया। क्या बेहतरी के लिए किया आपने? मेरी फ्रॉड किया आपने मेरे साथ। मुझे सोने की चार दीवारी में कैद करके चोर रास्ते से पैसे गरीबे मुझ पर छोड़े आपने। अपने इर्द गिर्द नफरत की दीवारें खड़ी करके तुम मोहब्बत की हिफाजत नहीं कर सकोगी शबाना। क्या अच्छा है क्या बुरा है मैं तुमसे बेहतर जानता हूँ। कुछ नहीं जानते आप। हमें कैंसर का मरीज बताकर किस चावल के हवाले किया आपने। हम मर्दों को बेबस और लाचार देखने वाले आज खुद को बेबस और मजबूर पा रहे हैं। जिसे तुम अपनी मजबूरी समझ रही हो वहां से तुम्हारी आजादी शुरू होती है। ये है आजादी? इसे कहते हैं आजादी? जिस शख्स से हमें नफरत है उसी के साथ रहने के लिए हमें मजबूर किया जा रहा है। माना बेटी खुदा की कायनात इतनी खूबसूरत है और इस खूबसूरत कायनात में एक औरत के लिए मर्द से ज्यादा खूबसूरत चीज कोई नहीं जो मोहब्बत के लिए बनी नफरत के लिए नहीं। हमें जिस चीज से नफरत होती है हम उसे अपनी आंखों से दूर कर देते हैं और आज हम आपके लाए हुए उस जानवर को हमेशा हमेशा के लिए अपनी आंखों से दूर कर देंगे। नहीं हमें दूर कर देंगे। निकाह है बकायदा रजिस्टर्ड। तुम हमारे कमरे में क्यों गए? हम अपनी बेगम के कमरे में गए जदो दिल करे जावा जदो दिल करे नावा। हम तुम्हारा वहां से बाहर जाना बर्दाश्त नहीं कर सकते। ला दसो नवा नवा होया साडा ब्याह मैनू कमरे च कल्ली छड़ के आप बाहर आ जांदी है। सारे नौकर मेरे ते शक करदे ने। की जवाब दियां उन्हां नूं मैं की जवाब दियां? हमें तुमसे नफरत है। हमें तुमसे मोहब्बत है। हम तुम्हें गोली मार देंगे। कित्थों? यू स्टूपिड यू ब्यूटीफुल आई हेट यू आई लव यू बल्कि आई लव लव के यू। इस तो आगे मैं अंग्रेजी नहीं आती इतनी सारी है बस। मेरी जूती भी तुमसे मोहब्बत नहीं करेगी। जूती नहीं करेगी मेरा भी बूट नहीं करेगा। जाओ बेटी आज अंकल की बैसाखियां नहीं गिराओगी क्या? जरूर गिराऊंगी। शबाना कभी चुप नहीं सकती। अंकल ये बच्ची नूं ठोड़ियां ते तुसीं लाया ये तुसीं ते अपनी बसाखियां नूं ठुट्टे मरवांदे हो। अंदर जाके किथे किथे ठुट्टे मारदे मैं दस नहीं सकदा। किथे तुसीं मेरा ब्याह करा लेता है? मैंने सब कुछ बहुत सोच समझ के किया। वकील साहब की सोच समझ के कीता तुसीं? मैं दी जायदाद नाल ब्याह कीता? नहीं मैं जानता हूं गांव में तुम्हारी अच्छी खासी जायदाद है। इस कुड़ी से बिल्कुल रहम नहीं खादा जा सकता। बस नहीं नहीं तुम्हारे बेटे ये बिल्कुल काबिल रहम। किस तरह? और इसमें सरसर कसूर इसके बाप नवाब हशमतुल्ला का जो शिकार का बेहद शौकीन था। उसके इस शौक ने इसकी माँ के जहन पर इस कदर सदमात लगाए कि वो बेचारी पागल हो गई। नवाब ने उसे कमरे में बंद कर दिया। माना बेटी की उम्र उस वक्त सिर्फ 5 साल की थी। अपनी माँ को चीखता चिल्लाता देखती वो उसे आजाद देखना चाहती थी।
लेकिन उसकी माँ बेचारी उस कमरे की सलाखों से सर टकरा टकरा कर मर गई। हुण मैनू समझ आई है मर्दा को नफरत क्यों करती है, क्योंकि इसकी माँ को मारिया इसके प्यो ने। लेकिन उन्हें एक गल समझाओ, उसकी माँ को इसके प्यो ने मारिया, असीं नहीं मारिया। साढ़े घरों का नफरत करती है। दो हफ्ते हो गए ने मेरे ब्याह नूं, अल्लाह पाक दी कसम हले तक मैं कमाल बेटा, तुम एक पढ़े लिखे आदमी। और पढ़े लिखे होने का इस काम नाल की मतलब? चंगे भले सियाने ब्याने आदमी हूं मैं, किस तरह मैं तुम्हें दसा? बेटा मैं दरअसल ये कहना चाहता हूं, अगर तुम चाहो इस लड़की के दिल से नफरत की चिंगारी निकाल सकते हो, वरना ये भी अपनी माँ की तरह इस महल की दीवारों से सर टकरा टकरा कर मर जाएगी। वकील साहब तुसी जाके नींद की गोली खा के पुरसकून होके सो जाओ, मैं उन बच्ची को मरने नहीं देंगा, जाओ, मेरा वादा टाड़े ना। ये बेटा मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। मैं अंदर चलिया जरा हूँ दुआ करना फिर। पाड़ूआ
ਤੇ ਧਰਤੀ ਪਾੜੂ ਕੀ ਨੇ? ਚਵਲ ਵੀ ਚਵਲ, ਦਿਮਾਗ ਖਰਾਬ, ਹਯਾ ਦੇ ਘਾਟੇ। ਧਰਤੀ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ? ਧਰਤੀ ਅੱਛਾ ਤੇ ਬਸ ਉਹ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਟਰੈਕਟਰ ਮੇਰਾ ਤੇ ਤਰਾ ਹੀ ਕਢਾ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਕਿਹੜਾ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਨਿਕਲਣਾ? ਕਮਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕਮਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਨੇ ਔਰਤ ਦੀਆਂ ਇੱਥੇ। ਮੈਂ ਲਿੱਤਰ ਲਾ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਪਹਿਲਾਂ। ਕੀ ਮਤਲਬ? ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਏਡਾ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਉਹਨੂੰ? ਕਮਾਲ ਸਾਹਿਬ ਤਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੈ ਬੁੱਢਿਆ। ਉਹ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾ ਲਿਆ। ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੀਚੇ ਦੇਖੋ, ਚਪੇੜ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਂ। ਕੀ ਸਮਝਣੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ? ਅੱਬਾ ਜੀ ਥੱਲੇ ਲਾਈ ਹੈ। ਓਏ ਆਹਰ ਬਈ ਪੁੱਤ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਚਪੇੜ ਮੈਂ ਅੰਜ ਖਿੱਚ ਕੇ ਮਾਰਾਂਗਾ। ਕੀ ਇੱਕ ਚਪੇੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਦੋ ਹੱਥ ਦੀ ਵੀ ਮਾਰਾਂਗਾ। ਕੀ ਸਮਝਣੀ ਤੂੰ ਲਾਲਾ? ਅੱਜ ਮਾਰਿਆ ਵਜਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ।
ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਲੜਨਾ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕੁਛ ਹੈ ਲੜਨ ਡਈ ਹੈ। ਕੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਲੜਦਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਲੜਨਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਅੱਬਾ ਜੀ ਦੀ ਲੜਾਈ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ। ਲਾਲਾ ਜਦੋਂ ਅੱਬਾ ਜੀ ਲੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਦੱਸ ਇਹਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਅੱਬਾ ਜੀ ਲੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਦੱਸ ਫਿਰ। ਇੱਕ ਉਹ ਆਪਣਾ ਰਿਵਾਜ਼ ਆਇਆ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਉਹ ਵੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਸੁਣੋ,
ਜ਼ਰਾ ਬਾਥਰੂਮ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਇਤਿਆਤ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਇਤਿਆਤ। ਕੀ ਗੱਲ ਤਿਲਕਣੀ ਆ? ਉਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਲੋਟੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਆ? ਕਾਗਜ਼ੀ ਕਾਰਵਾਈ। ਲਓ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਿ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਫਸਣ ਲਈ ਫੁੱਲ ਤਿਆਰ ਹੋ। ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੀ ਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਗਲਤ ਹੋਵੇ। ਗੈਸ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਆਏ ਨੀ, ਭਾਤੀਆਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਬਾਲ ਲਈ ਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਆਖਣ ਡਈ ਆ ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ। ਅਜੀ ਆ ਕਿਤੇ ਲੈ ਲਈ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਬਣਾ ਲੈ ਗਏ ਨਾ। ਕੀ ਇਹ ਖੈਰੀ ਸੱਲਾ? ਬੋਲਾ ਬੋਲਾ ਨਾ ਹੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਫਾਜ਼ਲ ਮੁਨਸ਼ੀ ਕੀਤਾ। ਆਏ ਕਿੱਥੋਂ ਜੇ? ਲੈਂਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਗੋਲਿਆ ਮਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਖੱਟਾ, ਮਿਰਚਾਂ ਵਾਲਾ। ਇਹ ਗੁੜ ਮਿੱਠਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਚਿਹਰਾ ਤਾਂ ਗੁੜ ਫਿੱਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇੰਨਾ ਬੜਾ ਕਾਲੋ, ਫੇਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੌਲ ਪੱਕਦੇ ਮਿੱਠੇ। ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦਿਆ, ਜਾਤੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ, ਚੱਕ ਨੰਬਰ ਕਾਫ ਹੈ 547, 6 ਮਰੱਬੇ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਤੇ 2 ਧਰਤੀ ਪਾੜੂ ਆ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਈ ਜੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕੌਣ ਡੱਕ ਸਕਦਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੁਦਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿਧਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਚ ਖਾਕ, ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਧਰੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ, ਮਗਰ ਫਿਰ ਰਫੜ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹੀ ਛੱਡਤਾ ਵਿੱਚ ਹੀ। ਮਾਵੇਂ ਦੀ ਧੀ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਜਿਹਾ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਘਰ ਮੇਰੇ ਆਈ ਤੇ ਉਹ ਟੀਰੀ ਸੀ, ਭੈਂਗੀ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਦੀ ਸੀ ਤੇ ਭਰਾ ਮੇਰਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਇਹਨੂੰ ਮੇਰੀ ਲੜਾਈ ਆ ਬਾਈ, ਦਫਾ ਕਰੋ। ਉਹ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕੰਮ, ਇਹ ਡਿਫਾਲਟਰ ਪੀਸ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਜਿੱਦਾਂ ਕਹੋਗੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵਿਹਲੇ ਹੀ ਆ। ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਸੋਹਣੇ ਚ ਲੱਗ ਗਏ ਹੋ ਅਚਾਨਕ। ਲੋ ਫਿਰ ਆਓ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਮਰਾ ਤੇ ਵਿਖਾਵਾਂ ਨਾ। ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਵਿਖਾ ਦਿਓ ਕਮਰਾ ਕਿਤੇ ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਜਾਣਾ ਫੇਰ। ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਆ ਵਾਲਾ? ਉਹ ਮੇਰੇ ਲਾ, ਇਸ ਔਰਤ ਨੇ ਤੇ ਅਸਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ। ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤੇ, ਹੁਣ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ? ਹੈ ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਬਣਾ ਮੱਲੇ ਚ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਦਾ ਪਿਆ? ਫੇਰ ਫੇਰ ਤਰ ਆਈ ਭਲਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਵੋ। ਕੀ ਹੋਇਆ? ਮੇਰਾ ਮੀਆਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਮੈਂ ਕੋਲ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਪਰੇ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਛਾ, ਮੱਲੇ ਤੂੰ ਮੁਦਰੇ ਸੁਣਨ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਬੰਦਾ ਕੋਲ ਆਣੀ ਤੇ 100 ਮੀਲ ਦੂਰ ਜਾਂਦਾ। ਤੂੰ ਮੁਦਰੇ ਸੁਣਨ ਜਾਂਦਾ? ਹੋਰ ਕੀ, ਤੂੰ ਮੁਦਰੇ ਸੁਣਨ ਜਾਣਾ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਤੇ ਬੇਬ ਗੁਫੇ ਤੂੰ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰ, ਫੈਸ਼ਨ ਕਰ, ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ। ਹਾਂ, ਬੜੇ ਅਜੀਬ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਜਿਹੋ ਜਿਹੀ ਤੇਰੀ ਹਾਲਤ ਬਣੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੇ ਮੁਜਰੇ ਸੁਣਨ ਜਾਣਾ?
तू अपने आप को बदल ले, अपना स्टाइल चेंज कर, पैंटा पा, जीन की पैंट पा, टाइट पैंट, इन्नी टाइट पैंट पाओ वर्दे वर्दे तेरा घंटा लग जाए, कट के लानी पै मुड़ के, साड़ियां पा, फिल्मा वेख, फिल्मा वेखनी है कि नहीं? नहीं। टीवी है तेरे घर? नहीं। तो तू स्वाद तरक्की करनी बेवकूफ है, डिश वेख, जी टीवी देख, एम टीवी देख, बल्कि रशिया वेख, उतो नवा तो नवा फैशन सीख, एक्शन सीख, गाने सीख, उस बाद अपने बंदे के सामने कर, जो तो बंदा आवे कर एक्शन मार, आ लम्मा पहले, चीकां कटा दी करके लम्मा पहले तो नवा स्टेप, ओ मुंह जो चाकने कर जाए खाना खराब, तड़प के मार जाए, जब तेरे काम नहीं थे कैसे काम जो करने लगे, एक्शन ये है हो जा कर देंगे खाना खराब दे, मेरे तो किसी काम भी नहीं आता, भाई फिल्मा वेग चलिए, सारियां फिल्मा वेखा कर किनिया फिल्मा लगियां ने, इधर बाहर चली जा, ए तू सारे फिल्मों के पोस्टर देख, फिल्मों के पोस्टर देख ला काफी ने सारिया फिल्मों के पोस्टर साढ़े जरा नुक्कड़ सिनेमा वे पोस्टर देख जा दड़े बड़े दाखले जारी है नहीं कर ऐसी ऐसी फोटो बनी उ पेंटर माड़ा हो गया वो तस्वीर वेख एक्शन कर अपने बंदे के सामने मत मार के खाना खराब दी फिल्म चूड़िया वेखी नहीं तो चूड़िया फिल्म वेख उतो काम सीख अच्छा ओद वेख करके उसने की काम चोक के रखे हाँ उन्हें औरतों ने हकूक से डांस किया उन्हें क्या औरतों मेरा डांस वेखो सीखो अपने बंदे सामने करो तो मत मार दियो ऐसा ऐसा स्टेप किया अल्लाह माफ कर उन्हें सैयद नूर ने कहा शायद तुम परे हो ताकि हिम्मत मैं आप खराब करा नूर दी अखा जो नूर चौंक गया लेकिन बची बाज नहीं आई ऐसा ऐसा स्टेप किया उन्हें उन्हें दुआई में चाहती फट गई वह डांस सीख तेन मैं करके खाना आदे करना नहीं इधर आ इतने खलो तेरा डांस वेख ला सीख ला मुड़ के अपने बंदे के सामने करी ठीक है मुड़ के दसा बंदे नूं करके खाई दा सवाब भी तेन मिलेगा की डांस किया उस कुड़ी ने अल्लाह ने है वो तो रुतबे बुलंद करते ने उस बच्ची के क्या मत दिन दो सौ खबे हाथ पहला फ्लैट उदा ही हो की स्टेप किया उन्हें इधर गौर में वेख लै इतने खलोक वेख इधर आ जा लेड़े आ शुक्र करो बिचो मैं छड़ छड़ के कीता तू तो बारिश कीता Yeah.
ਵੱਜਦੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹਾਂ ਤਾਂ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਵਿਚਾਰੇ ਪਹਿਲੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨੀਨੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਯਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਸੀ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕੀ ਕਰੀਏ ਹੁਣ ਵਿਹਲੇ ਹੀ ਆ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਚਲੋ ਚੂੜੀਆਂ ਵੇਖਨੇ ਚੂੜੀਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਨੇੜੇ ਆ ਇੱਥੇ ਫਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਅਗਲਿਆਂ ਦੇ ਇਹ ਬਸਾਂ ਨਹੀਂ ਬਸਾਂ ਠਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਚਾਲੀ ਨੂੰ ਜਫੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲਾ ਦੇ ਸਾਰੇ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਬੁਲਾਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੌਮ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀ ਇਸ ਬਣ ਕੇ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਵਿਚਾਰਾ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਫਿਲਮ ਵੇਖ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦਾ ਐਸਾ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਬੈਠੀ ਹੁੰਦੀ ਨੇੜੇ ਆ ਸਿੱਧਾ ਸਿੱਧਾ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੇੜੇ ਆ ਹਾਂ ਅਗਲਾ ਸਿੱਧਾ ਘਰ ਚਲਾ ਜਾ ਐਸਾ ਟੀਰਾ ਕਰਦੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਗਲਾ ਖੰਭੇ ਗਾਣਾ ਜਾਂਦਾ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਆਈ ਉਹ ਕਰਾ ਮਾਰੋ ਸੱਜਣਾ ਕੱਢ ਕੜਾਕੇ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਸੱਜਣਾ ਕੱਢ ਕੜਾਕੇ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛੇ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਉਟਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨੁਕਸ ਕਢਣ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਨੁਕਸ ਕਢਣ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਬਾਬੇ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਵੇਖਿਆ ਜਾ ਕੇ ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਰਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਵਿਚਾਰੇ ਉਹ ਵੀ ਕਰਨ ਨੇ ਉਹ ਚੱਲੀ ਉਹ ਨਰਕਸ ਨੇ ਮੱਤ ਮਾਰੀ ਇੰਨੇ ਦੇ ਫਿਲਮਾਂ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਜਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਸ਼ਾਟ ਆਇਆ ਤੇ ਬਾਬਾ ਇੰਜ ਹੋਏ ਬਸ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਇਲਾਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬਾਬੇ ਦੇ ਸਹੀ ਬਾਬੇ ਖਰਾਬ ਕੀਤੇ ਅੱਛਾ ਚੰਗਾ ਹੈ ਨਾ ਕੀ ਚੰਗਾ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਬਾਬੇ ਹੁਣ ਕੀ ਸੋਚਿਆ ਵੈਸੇ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਚ ਹਾਂ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀਵੀ ਕਰਨੇ ਨਹੀਂ ਲੋਕ ਐਂਦੇ ਵਿਆਹ ਚ ਕੀ ਪਿਆ ਵਿਆਹ ਕਰ ਬੇਵਕੂਫੇ ਕਿਉਂ ਕਰ ਲੈ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਉਹ ਕਰ ਲੈ ਅੱਗੋਂ ਹਾਲਾਤ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਰ ਲੈ ਹੁਣ ਵਿਆਹ ਛੱਡ ਪਰੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਰ ਲੈ ਕਿਉਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਾਂ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਤੇ ਕਰ ਲੈ ਹੁਣ ਵਿਆਹ ਕਰ ਲੈ ਬਸ ਬਸ ਸਾਰੇ ਕੇ ਮਾਰ ਦੇ
ਪਾ ਪਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਵੇਖੋ ਨਾ ਬੰਦਾ ਮੂੰਹ ਨੀ ਲਾਉਂਦਾ ਫਿਲਮ ਚੂੜੀਆਂ ਦਾ ਪੱਟੀ ਹੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੈਂ ਟਿਕਟ ਲਈ ਜਾਣ ਕੇ ਸਸਤੀ ਜੀ ਐਸਾ ਤੇਰਾ ਗਾਣਾ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਉਹਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਹੈਗਾ ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਸੁ ਗਏ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਖਰਾਬ ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਗਿਆ ਇਹਦੀ ਅਰਗੀ ਪਾਣ ਆਹੋ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕਰ ਲੈਂਗੀ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਤੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਖਤਮ ਦਵਾ ਉਹਦੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਚੜ ਗਿਆ ਬੁਖਾਰ ਨਰਕ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਖਿਆਲ ਠੀਕ
ਸਾਰੀ ਸਮਝੀ ਗਈ ਹੈ। ਸਰ ਪੈਸੇ ਖਰਚ ਕੇ ਵੀ ਸਰ
ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਵਾਕਿਆ ਕੰਜਰ ਹੈ। ਠੀਕ ਕਹਿੰਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਨ ਡਿਆ ਸਾਂ ਕੌਂਸਲਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦੇ। ਕੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ਕੂਰ ਦੇ ਅੱਬੂ, ਉਹ ਚਵਲ ਦੀ ਹੈ, ਚਵਲ ਹੈ, ਆਪੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰਨ ਲਈ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛ ਲੈ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਰਕਸ਼ੰਦਾ ਦੇ ਅੱਬੂ। ਸਦਕੇ ਹੋ ਤੇਰੀਆਂ ਕਾਲੀਆਂ ਹੈ ਸਰਾ ਸਰਾ ਦੇ ਰੰਦ ਕੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਤਮਾਸ਼ਾ ਲਾਇਆ? ਇਹ ਆਦਮ ਦੇ ਅੱਬੂ ਨਾ, ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਕੈਲੰਡਰ ਪੜ ਲਿਆ ਤੂੰ? ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ ਅੰਦਰ ਗਈ ਆ, ਆਦਮ ਵੀ ਆ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਸ ਤੇ ਇਹ ਕਿਧਰ ਆਈ? ਪਰਵੀਨ ਦੇ ਅੱਬੂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਗੈਰ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਠੰਡੀ ਫਰਿੱਜ ਚ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਮੰਨ ਲਿਆ ਤੂੰ ਫਲ ਮੰਗਾਇਆ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਡੀ ਫਰਿੱਜ ਰੱਖੇ। ਹਾਂਜੀ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਪੇ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੀ 2000 ਦੀ ਪੱਤੀ ਬਲੀ ਹੈ ਉਹ 200 ਦਾ ਫਲ, 2000 ਦੀ ਬੱਤੀ। ਇਹ ਕੇਲਾ ਕੋਈ ਫੜ ਕੇ ਠੰਡਾ ਕਰਦਾ? ਸਾਡੀ ਫਰਿੱਜ ਹੈ, ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀਏ। ਦੇਖ ਲਓ ਜੀ, ਬਸ ਅਸੀਂ ਇਹਨੇ ਵੀ ਪੇਂਡੂ ਨਹੀਂ, ਪੇਂਡੂ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਚੋਰ ਹੋ, ਚੋਰਾ ਚੋਰ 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 ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕਾਸ਼ਮ ਦੇ ਅੱਬੂ ਚੋਰ ਨਹੀਂ। ਮੁਝੇ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਇਹ ਬੁੱਢਾ ਚੋਰ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਧੀਰਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਚੋਰ। ਖਬਰਦਾਰ ਮੁਝੇ ਧੀਰਾ ਨਹੀਂ ਕਹਾ ਦੋ। ਅੱਛਾ ਪਾਪ ਸ਼ੀਰ, ਅਸੀਂ ਚੋਰ ਨਹੀਂ। ਚਾਹ ਕਰ ਦੇਖੋ, ਹਮਾਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਦੌਲਤ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੇਂ ਹਮਾਰੀ ਮਾਂ ਕੋ ਮਾਰ ਡਾਲਾ।
उस शख्स ने दौलत की मोहब्बत में हमारी सहेली को हमसे छीन लिया और ये हमारी दौलत समेटने के लिए कैंसर का फर्जी मरीज बनकर हमारे घर में घुसाया। मर्द की जात है ये फ्रॉड। खुदा करे दुनिया के सारे मर्द तुम्हारी तरह फाहिश हो जाए। कल तो कभी अपहास नहीं था बेटी, मैं तो तुम्हारी नफरत से समेटता रहा। मैं मर्द से नफरत थी ना, इसलिए मैं अपाहिज बना रहा। मेरी बेबसी का मजाक उड़ाकर तुम्हारी अना को तस्कीन मिलती थी, इसलिए मैं अपाहिज बना रहा। मैंने अपने दोस्त की वसीयत पर अमल दरामद कराने का वादा किया था, इसके लिए मुझे 20 साल तक अपाहिज बनकर रहना पड़ा। हमारा बाप तो काबिले नफरत था। गलत कहती हो तुम। तुम्हारे बाप के सीने में दिल था जो इंसानों से तो क्या पत्थरों से भी मोहब्बत करता था, लेकिन तुम्हारे सीने में दिल नहीं पत्थर है जो खुदा की बनाई हुई मखलूक से, इंसानों से, मर्दों से नफरत करता है। नफरत सिर्फ और सिर्फ वकील साहब के कहने तेरे नाल ब्याह किया है, इसलिए कि शायद तेरे अंदर दी औरत जिंदा हो सके, लेकिन नहीं, तू पत्थर दिल से ते पत्थर दिल रहेगी और इस सवेरे कल्ली कल्ली रह जाएगी तू। इस तो पहले कि तू मैंने कुछ कहे मेरे वालों फारग है। फिर मैं माफ करूंगा। मुझे माफ कर दो। आज मुझे एहसास हो गया है कि मर्द के बगैर औरत अधूरी है। एहसास हो गया? उठ फिर। ठीक है। मगर की तलाश। अनु खोल के गौर नाल वे गैस का बिल ली। गैस का बिल? आओ जी, परसों मैंने गैस हुई थी ना, अगले ने बिल भेज दी थी। दो हफ्ते तो तू मेरे तो नाराज सी, खुशखबरी कितनों आई? मेरी चौकी दस में तेरिया लत्त बन देनिया ने, खुशखबरी कि खुशखबरी है? छेती मैंने दस, जल्दी दस मैं। खुशखबरी ये थी हाँ पागल जी ना वे एडी देर ना मनी हो तो भाई जा। खबरदार, अगर तेनु मेरे नाल प्यार हो गया पीनो ते मैनू भी तेरे नाल प्यार हो गया भैणा। केड़े पासे मैनू लाई, ठहर जा। कोई गल नहीं,
एक बारी नाल कुछ नहीं हुंदा, दो वारियां बाकी ने ले। अगे एहतियात करनी है, एहतियात। बह जा, एक गल तैनू दसा। हाँ। जिवें वकील साहब अपना लंगड़े नहीं सन्ना, इस तरह कोई भी बंदा जिहड़ा सी ना, वह सारा ड्रामा सी तैनू सही करन वास्ते। कोई चोर नहीं सी, कोई कुछ नहीं सी, तेरियां सारियां चीज़ां पूरियां नहीं, अंदर जा के वेख लै। ये तो तैनू सिर्फ सिद्धा करन वास्ते ना असी ये काम कीता है। तुसी क्यों विंगे हो गए? हुण तैनू सिद्धा कीता तो आप ते विंगा होना पएगा। अज मैं एक फंक्शन का बंदोबस्त किया। अच्छा? हाँ, तेरे मनन की खुशी च। ठीक है, ते हुण मजे आन गए। फिर मिलो, आ जाओ। ऐने साडे अपना करे अपना कोई बात करो। हां, बात करो, बात करो। मेरी बात सुन। ओ यार, से फंक्शन बात करो। सुन मेरी बात, बात करो। मिलो, ओ ये सर के मार दिया भाई। अच्छा फंक्शन है ये, हमारा घर है। ओ केहरा घर है? मैं कहना बहुत बड़ा फंक्शन है थे। पहले मेरे पहले मेरे घर मेरे घर मेरे घर चलो चलो इधर आ। ओ ये फंक्शन हम ही ने रखवाया यार। काम करते करो, क्यों दौड़े थे? मेरा दिल करता। ओ तेरा दिल की करता हो था? मेरा दिल करता। तेरा दिल कुछ नहीं करता, मैं मिल गया। नुकी पता मेरा दिल की कुछ करता। मेरा दिल करता तेरे बाहर। पिछो फड़ा मैं बाहर। जानो, पिछो। और 10,000 कमाल है। ओहो यार कमाल, मैं फंक्शन करना है मैनेजर साहब ने। मैनेजर ने? हाँ जी। ओ मरासिया ने मैनेजर। एक मशवरा जी। हाँ जी। जिनी छेती हो सकता तुसी ते मैं लुक जाइए। ओ क्यों? अजकल एहो जे सिरां वालिआं नूं फड़न डए। तुसी इहनां नूं समझे मामूली आदमी। आजो बख्शू दे अबू, आजो। हाँ भाई, सुनो भाई। वेरी गुड, शाबाश। तीन प्यार करो, जिंदगी रहो, खुश रहो, आबाद रहो, मौला खुश रखे। चौधरी बनिया तो 10 साल हो, जरा काम 20 साल किया। खुल के सामने आई गए हो जी, पता लग ही गया तो फिर यह जश्न तुसी मनाना जी। मैं एक सूरत मनावा, मेरी गल ध्यान ना सुनोगे? ठीक है, दिल के कन्ना ना। वेरी गुड। मसला बड़ा अहम है। ओ की जी? तुहाडे दिल की आवाज है, हालात हाजरा भी है। बहुत अच्छी। ठीक है, वेरी गुड। लो बैठो, बिस्मिल्ला करो अफजल दे अबू। कोई गल नहीं, एहो जे भी आ जाते। आजा पुत्र आजा। मैं पागल, मेरा दिल भी पागल, पागल ने दोनों। मैं पागल, मेरा दिल।